गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। अभी यहाँ मैं आ गया हूँ और ये सुबह मौसम थोड़ा सा खराब है, मतलब दिन तो होने ही वाला है। मौसम थोड़ा सा खराब है, तबीयत मेरी ठीक नहीं है, इसलिए हम अभी आ रहे हैं डॉक्टर के। चलो डॉक्टर के वहाँ पे आप लोगों से मिलते हैं। बाय बाय। Where the neon glows, every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows. Life's a gamble. मैं डॉक्टर के दिखा लिया है, अभी डॉक्टर ने मुझे मेडिसिन दी है। अभी हम जाके अब टॉयज खरीदते हैं। चलो चलते हैं। इतनी सारी चीजें कंफ्यूज हो रहे हैं क्या ले। ये हमसे कुछ आ गया। ये हम ये तू अपना कुछ चल, हम ये लेंगे। चलो मेरा भाई रोल है गाइस, इसके अंदर बिल्कुल भी कॉमन सेंस नहीं है। ये गाइस ये रोल है। अभी हमने गाड़ी के लिए स्टैंड भी ले लिया है। अभी मम्मी के फोन का मैंने वो भी लगवा लिया है, क्या कहते हैं, कवर लगवा लिया है। अभी अब चलते अभी हम कार के लिए वेट कर रहे हैं। चलो चलते हैं। बहुत टाइम लगा रही है। चलो थोड़ी देर में मिलते हैं। जब क्या गाड़ी में है, म्याऊ म्याऊ। चलो मिलते हैं थोड़ी देर बाद। चलो गाइस, गाड़ी में बैठ गए हैं। अभी बारिश जैसा मौसम हो रहा है। चलो जल्दी से घर चलते हैं पहले हम। चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। अभी हम ये एवेंजर्स का सेट खरीद के आए थे। चलो इसकी एक बार अनबॉक्सिंग करते हैं। थोड़ा सा मुश्किल है, चलो मत करो नहीं। गाइस, इसमें 4 सुपर हीरोज है। देखो ये हल्क है, और इसमें एक लाइट भी है। अब ये है कैप्टन अमेरिका की शील्ड, और ये है कैप्टन अमेरिका। देखो गाइस, ये है कैप्टन अमेरिका। आयरन मैन, ये उसका है गैजेट, ये उसका एक गैजेट, और ये भी इसके साथ मिल रहा है। ये इसके वो है, मतलब ये भी इसके कुछ होंगे। और मुझे ये नहीं पता है किसका है ये। शायद से कैप्टन अमेरिका का। हाँ, ये कैप्टन अमेरिका। ये इन चारों में लाइट जलती है। ये है थॉर का मियोनीर। ये है सेट एवेंजर्स का, भी हम इसके साथ खेलेंगे। आयरन मैन का वो है। चलो अब इसको शूट करके देखते हैं। दिखाओ।
गाइस ओ भाई देखो गाइस ये बहुत दूर तक जाता है गाइस, आप देख ही सकते हो मेरे भाई ने कैसे यहाँ से हैवी हो गया शाम, मैं भी बैठा थे अच्छा फील कर रहा हूँ और मेरा भाई आएगा अभी, वो टीवी देखता है, तब वो आएगा तो मैं आपको बता दूंगा। हम ऐसा क्यों देता हूँ, चलो मैं आपको बताऊँ। आ दो भाई और ये रात हमने अभी दवाई लिया, अभी हमारी तबीयत थोड़ी सी ठीक हुई है। अभी आज के लोग चलो यहीं पे करते हैं एंड हमारी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। चलो मिलते हैं कल वाली वीडियो में, गुड नाइट गाइस, गुड नाइट गाइस। पापा पापा चियाओ चियाओ, पापा सियाओ सियाओ। अबे ऐसे होता है पापा, पापा चियाओ चियाओ। एक बार इसमें उंगली डालियो।